हेलो गाइस, आज हम खेल रहे हैं थांगलू मेकर मास्टर चलो गाइस, देखते हैं कैसी गेम है। वैसे तो मुझे लगता है अच्छी गेम है, पर लेट्स सी। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं। डिलीवरी कर सकते हैं, डिलीवरी कर सकते हैं। वैसे तो मेरी दीदी खेल रही थी, तो अब ये देखते हैं कि क्या करें। आप बताओ क्या करें। चलो पहले डिलीवरी करते हैं। फर्स्ट वी विल डू डिलीवरी गाइस। स्पाइसी मशरूम ना, आज नहीं है। स्पाइसी किमची मंगा लेते हैं। एंड राइस देखते हैं। एंड क्या मंगाए? दुबई की चॉकलेट भी है क्या अंदर? ठीक है, ये मंगा लेते हैं। दुबई चॉकलेट नीचे, अब ऊपर करो। अभी इधर से मंगा लेते हैं। पेपरोनी पिज्ज़ा मंगा लेते हैं। पिज्ज़ा, हवाईयन पिज्ज़ा। तो इसमें पाइनएप्पल है, जो कि मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। तो पेपरोनी पिज्ज़ा मंगाएंगे, ऑर्डर कर लेते हैं। डिलीवरी हो रही है, चलो लग ही रहा था ऐड आएगा। तो ओके गाइस, खाना आ चुका है, तो खाना ले लेते हैं। चलो खाना आ गया है। खाना चलो निकालो। ओ माय गॉड ब्रदर, दुबई की चॉकलेट। हाँ सही है। चलो फर्स्ट वी विल ईट पेपरोनी पिज़्ज़ा। आवाज़ तो मस्त आई है। चॉकलेट सही है, चॉकलेट मतलब सही है। चलो सही ही है। एंड पिज़्ज़ा फिर से। द साउंड इफेक्ट्स आर क्रेजी ब्रदर। चलो किमची खाते हैं, पिज़्ज़ा भी खाते हैं, पिज़्ज़ा भी खाते हैं। अरे भाई साहब, ये पिज़्ज़ा का कुछ ज़्यादा ही चीज़फुल हो रहा है। तो कैसे कर ले रहे थे इतना चीज़फुल? मेरे से नहीं होगा, तो ऐसे कैसे हो रहा है? किमची भी खत्म, अब चॉकलेट खाएंगे। बढ़िया है चॉकलेट, वैसे बहुत बढ़िया चॉकलेट है यार, बहुत टेस्टी है। लकी ड्रॉ एल्गोरिथम पिक, पता नहीं क्या है, कितने ऐड आए। ओके, तो अब चाय हमने डिलीवरी कर चुके हैं, हम के लंच करते हैं। कैसे करूँगा? चल हाँ, के लंच करते हैं अब।